ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਸਾਂਝ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੋਢੇ ਤੇ ਕਹੀ ਦੀ ਥਾਂ ਬੰਦੂਕ ਰੱਖ ਲਓ, ਰੰਗਰੂਟ ਬਣ ਜਾਓ, ਇਹ ਵਾਲ ਖੜੇ ਹੋਣ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਜੈਜ਼ੀ ਬੀ ਉਰਿਓਂ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਇਆ ਉਰਿਓਂ। ਹੁਣ ਵੀ ਰਵਨੀਤ ਬਿੱਟੂ ਬੇਅੰਤੇ ਬੁੱਚੜ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਹੋਇਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਸਿੱਖ ਵਿਰੋਧੀ ਮਾਨਸਿਕਤਾ ਦੇ ਬਿਆਨ ਜਾਰੀ ਕਰਦਾ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਜਾਓਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ, ਇਹੀ ਲੋਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਖਾਂ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਇਸ ਕਾਂਗਰਸੀ MP ਨੂੰ ਸੰਗਲੀ ਪਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਜਾਰੀ ਕਰਦਾ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤਾਕਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਮਗਰ ਲੱਗੀਆਂ ਏ, ਚਾਹੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਚਾਈਨਾ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਚਾਹੇ ਸਾਡੇ ਆਪ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਚਾਹੇ ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਚਲੋ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਹਿਸਾਬ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿਆਹਾਂ 'ਤੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਣ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਨਾਂ ਬਣਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਜੈਜ਼ੀ ਬੀ ਅਤੇ ਦੂਜਾ ਦਿਲਜੀਤ ਦੁਸਾਂਝ, ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੇਰਾ ਇਹ 'ਚ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਇਹ 'ਚ ਆਪ ਦਾ ਸਵਾਰਥ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਕੋਈ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਜੇ ਗੱਲ ਆ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਆ, ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਆਪਣੇ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਨਾ ਬਣ ਸਕੇ, ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾ ਬਣ ਸਕੇ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਫਿਰ ਲੱਖ ਲਾਹਨਤ ਆ ਆਪਣੇ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣ 'ਤੇ। ਜੇ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਆ, ਤਾਂ ਇਹ ਧਰਤੀ ਮਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਕੁਛ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਅੱਜ ਉਹਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਬਣੇ ਬੈਠੇ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਕਿਉਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੈਫਰੈਂਡਮ 2020 ਰੱਖਿਆ, ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੋਟਿੰਗ ਆ, ਉਹਦੀ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਆ ਜਿਹੜੀ, ਉਹ ਜੁਲਾਈ 4 ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਰੋਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਟੈਲੀਫੋਨਸ 'ਤੇ ਮੈਸੇਜ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਗੁੱਤਾਲੇਪਨ ਨੂੰ ਸਾਂਭਲਾਂਗੇ, ਜਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਜਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਉੱਤੇ TV 'ਤੇ ਧਾਰੀਵਾਲ ਕੋਈ ਬੋਲਦਾ, ਉਹ ਸਭ ਸਾਂਭੇ ਜਾਣਗੇ। ਇੱਥੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੌਣ ਕੌਣ ਆ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਨਜਿੱਠਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਧਮਕੀ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੀ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਵੱਲ ਦੇਖੇਗਾ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ, ਸੰਵਿਧਾਨ, ਸਰਕਾਰ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ੇਗੀ। ਉਹ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਪੰਨੂ ਨੇ ਨਾ ਧਾਰੀਵਾਲ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਵੜਨਾ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ 'ਚ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਤਾਂ ਪਰੇ ਬੈਠੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਭਗੌੜੇ ਕਰੀ ਜਾਣ ਗੱਲਾਂ। ਪਰ ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਜਿਹੜਾ ਜੈਜ਼ੀ ਬੀ ਅਤੇ ਦੁਸਾਂਝ ਅੱਜ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ, ਪਰ ਜਿੱਦਣ ਇਹ ਲੋਕਡਾਊਨ ਖੁੱਲ੍ਹਣੇ ਆ, ਜਿੱਦਣ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੋਵਿਡ ਆ, ਕਰੋਨਾ ਨੇ ਜਾਣਾ, ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਨੇ, ਸਭ ਕੁਛ ਜਹਾਜ਼ ਏਅਰਲਾਈਨਸ ਚੱਲਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ, ਮੁੜ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੀ ਆਉਣਾ। ਇੱਕ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ, ਆਪ ਜਨਾਬ ਬੈਠੇ ਆ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ। ਦੇਖੋ 84 ਦੀ 84 ਦੀ ਉਹ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਦੁੱਖਦਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸਦਾ ਹੀ ਉਸ ਗੱਲ ਲਈ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਜਿੰਨੇ ਦੁਖੀ ਹਾਂ, ਜਿੰਨੇ ਉਹ ਗੱਲ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ੀ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬੀ ਜਾਂ ਸਿੱਖ ਕੋਈ ਦੇਵੇਗਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਡੇ ਯਾਦ 'ਚ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਉਹ ਗੱਲ ਰਹੇਗੀ। ਜਿੱਥੇ ਗੱਲ ਇਹ ਬਲਿਊ ਸਟਾਰ ਦੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਜਾ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਾਡੇ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਦੇ, ਥੋਤੋਂ ਕਿਤੇ ਵੱਧ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਦੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਾਇਦ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਦੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਿਆਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਛੱਡੋ ਪੰਨੂ ਅਤੇ ਧਾਰੀਵਾਲ ਦੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਬੰਦੇ ਹੋ, ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਗਰ ਉਰੇ ਹੋ, ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਰੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਉਰੇ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਸਾਂਝ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੋਢੇ 'ਤੇ ਕਹੀ ਦੀ ਥਾਂ ਬੰਦੂਕ ਰੱਖ ਲਓ, ਰੰਗਰੂਟ ਬਣ ਜਾਓ। ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਉਹ ਦੂਜਾ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਛੋਟੀ ਕਲਿੱਪ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਪਾ ਰਿਹਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ
इबाल खड़े होना करने वाला जैजी बी उरों तुम बनाया उरों मैं नहीं ये गल कहता उन्होंने गाने पसंद हो सकते उन्होंने पिक्चर पसंद हो सकदियाँ पर अपनी धरती तो अपने पंजाब तो वध जिथे सानू जन्म दिता उस तो वध कोई नहीं उन्हों का ही खा के ते अज वो कह रहा भी खालिस्तान की मंग आ जड़ी वो मैं करदा ते नाल एक गाना वीडियो पा रहा भी बंदूकों किसी के हाथ च कोई किसी के हाथ च कोई भी ये बंदूकों चको तो मेरी हाथ जोड़ के थोनू बेनती है जिन्हें भी मेरे नाल मेरे साथी 2008 दे विच जिहड़ी यूथ कांग्रेस की इलैक्शन हुई सी उस वेले दे सारे ही मेरे नाल दे स्टेट बॉडी चाहे वाइस प्रेजिडेंट जनरल सैकटरी सैकटरी साहबान मेरे सारे ही उस वेले दे जिले प्रधान उस वेले ब्लॉक प्रेजिडेंट डेलीगेट्स जनरल सैकटरी सैकटरीज वाइस प्रेजिडेंट्स सारे 2008 की टीम नू मेरी बेनती है ते अपने अपने जिहड़ा भी नेड़े पुलिस स्टेशन आ सब डिवीजन आ SDM आ DC आ इंस्पैक्टर आ मंडे ते ट्यूजडे दोनों दिन इन्हां दे खिलाफ कार्रवाई करन लई भी इन्हां दे खिलाफ परचे दर्ज होण साडे देश दे देश ध्रोह इन्हां ने कीता जिवें पन्नू दे खिलाफ हो रहे आ ते होण वाली नाल मैं इह वी जरूर कहां वो मेरी यूथ कांग्रेस वेले जिहड़े असीं उस वेले काम कीता उन्हां दे नाल नाल उदों बाद साडे प्रेजिडेंट विक्रमजीत जी रहे उन्हां दी सारी टीम जिहड़ी उस वेले दे यूथ कांग्रेस दे लीडर रहे ते लाली जी जिहड़ी उन्हां दी उस वेले दी जिहड़ी सारी यूथ कांग्रेस दी टीम रही ते हुण जिहड़े साडे ढिल्लों साहब इस वेले मौजूदा यूथ कांग्रेस दे प्रधान ने उन्हां दी सारी टीम इकट्ठ ज़्यादा नहीं करना क्योंकि कोविड आ सारे रल के एक एक दो दो जाने इस सारे चारां यूथ कांग्रेस दे विच्चों मेरी सारे सीनियर जिहड़े क्योंकि असीं हुण 2008 वाले बैच वाले आ ते उदों बाद वाले सारियां नूं नाल लै के क्योंकि सारे तुसीं कांग्रेस पार्टी च इकट्ठे काम करदे हो इन्हां दे खिलाफ दोनों दे दलजीत दुसांझ ते जैजी बी इन्हां नूं इह पता लगना चाहिए जे पंजाब दे लोग सानू बुलंदियां ते पहुँचा सकते आ ते जे तुसीं देश दे दुश्मन बन जाओगे पंजाब दे दुश्मन बन जाओगे तो यह पंजाब दे लोग बर्दाश्त नहीं करनगे यही लोग थोनूं सलाखां पिछे देखना चाहणगे ते हुण अपना समझ लिओ तुसीं हुण खालिस्तान च रहना है जां ये दोनों सिंगर ने पंजाब च आउणा है ये हुण अपना फैसला कर लिओ कुछ दिनों दे विच ते मैं बाकी सारे साडे बहुत ही सत्कारयोग बड़े बड़े मैं हुण की दसां भी किन्ना किन्ना नौ लोगों ने पंजाब का रोशन किया साडे महान संगीतकार गीतकार इंडस्ट्री दे विच पर यह पता नहीं कितों दो तीन बंदे इकट्ठे हो गए जिहड़े पंजाब का खा के पंजाब का ही नुकसान करन लोग लग गए तो इस करके एक कनेडा च उत्थे अमेरिका च बह के गद्दे भिंगड़े पायो हुण इंडिया दे विच पंजाब दे विच जिहड़ा थोनूं बर्दाश्त नहीं किया जाऊगा क्योंकि तुसीं जिस पंजाब का खाधा पीता उस पंजाब के नौजवानों के खून के प्यासे हो गए वो तुसीं ये कहो भी असीं किसी नौजवानों नूं इस इंडस्ट्री च काम दवाने असीं बाहर लैके जाने असीं उरे इंस्टीट्यूट खोलदे आ बड़े बड़े किस तरीके नाल जिहड़ा ए उह नौजवान चंगे सिंगर बन सकन चंगे उह एक्टर बन सकन तुसीं आप बुलंदियां ते पहुँच के साडे बच्चियां नूं तुसीं कहने हो भी खालिस्तान की लड़ाई लड़ो साडे बच्चियां नूं कहने हो भी हथियार चक्को मोढ़े ते ये बर्दाश्त नहीं होना दलजीत दुसांझ ते आ जैजी भी चंगी तरह सुन ले हुण पंजाब आउणा तां पंजाब ते धरती मां दी पंजाब ते देश दी गल करनी पएगी जे पंजाब तो बाहर रहना तो फिर थोनू मुबारक आ खालिस्तान की गल किसे दी गल करो पर जे उरे देश च आउणा मैं कोई धमकी नहीं दे रहा पर अंदर भांबड़ मचदे आ जदों साडे देश दे खिलाफ बाहर बह के मनसूबे ते किवें जर्जी आ देखिया टैलीविजन सारा सारा दिन लाइव आउंदा रहा भी नौजवान साढ़े चाइना ते उन्हां नूं तुसीं लैटर लिख के कहो भी साडा साथ दो पन्नू साहब ते ये दलजीत दुसांझ ते सारे उन्हां नाल रले होए ने जैजी बी अर्गे किवें 3 महीने बाद जिहड़ा साडा नौजवान सी मानसाल उहदा मां प्यो ने विआह धरिया सी ओह तुसीं उत्थे चाइना च बॉर्डर ते ओह शहीद होया है सलाम आ उन्हां नूं इसे तरीके गुरदासपुर दा पटियाले दा ते ये नौजवान जिहड़े रोज़ शहीद होके आ रहे आ ते ये भी तां मामा दे पुत ने ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉਲਟ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਬਾਹਰ ਬਹਿ ਕੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਤਕਦੀਰਾਂ ਕਰੋ ਇਹ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਇਹ ਲੜਾਈ ਅਖੀਰ ਤੱਕ ਇਹ ਲੜੀ ਜਾਓ ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿਸੂਸ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ
आम कोई गल करे तो करे, थोनू तो इस पंजाब ने बनाया, इस पंजाब के नौ नाल तुसी जाने जाने हो, इस पंजाबी ना जाने जाने हो, तुसी ये दुश्मन बन गए। इस करके फिर मेरी अखीर अपील आ सारे ही मेरे यूथ कांग्रेस के साथियों, ये दिखाना भी साडा यूथ आ जिहड़ा वो पंजाब दे नाल आ, अपने देश नाल आ, अपनी धरती नाल आ। ये सरकारां किसे दियां आउणियां जाणियां चंगे माड़े कम करने ये चलदा रहिंदा, पर यह देश साडा है, ये देश सारे पंजाब ते हिंदुस्तानियां दा है, ते सारे इकट्ठे होके इन्हां दे खिलाफ मंडे ते ट्यूजडे दोनों दिन तुसीं इस तो बचा करके करोना तो दो दो चार चार जाने पंच पंच इकट्ठे होके फिर मैं बेनती करदा अपने अपने सब डिवीज़न ते अपने अपने पुलिस स्टेशन च तकड़े होके इन्हां दे खिलाफ अपनी अपनी शिकायत आ जिहड़ी वह परचा दर्ज कराउण लई FIR दर्ज कराउण लई जिहड़ी आ उह तुसीं जरूर करो। ते जथेदार साहब वाली गल आ जिहड़ी उह उन्हां दे नाल मैं देखांगा वी किवें देश द्रोह दा मुकदमा जिहड़ा उन्हां ते दर्ज कराउणा की करना है। ते तुसीं पर इह दोनां नूं एक मैसेज देना है, ते अगे तो कोई हिम्मत ना कर सके साडे देश दे नाल विद्रोह करन दी जां साडे देश दे खिलाफ बोलण दी। धन्नवाद। बेअंत सिंह बुच्चड दे राज वेल जिस तरह पंजाब दा हसर होया उह तुहाडे सामने आ। हुण वी रवनीत बिट्टू बेअंते बुच्चड दे नक्शे कदमां ते चलदा होया हमेशा ही सिख विरोधी मानसिकता दे बयान जारी करदा। श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी श्रोमणी अकाली दल बादल वालों थापे ज्ञानी हरप्रीत सिंह नूं भावें सरबत खालसा जथेदार नहीं मनदा, पर जदों किसे सिख दे विरुद्ध कोई सिख विरोधी मानसिकता वाला बंदा इस तरह के बयान जारी करता है कि वह सिख दे उत्ते देश द्रोह का मुकदमा दर्ज किया जाए, इस तरह की कार्रवाई की जाए, तो उस वेले हर सिख का फर्ज बनता है कि वह सिख विरोधी मानसिकता वाले नूं जवाब देवे। मैं एक गल कहनी चाहुंदा, रवनीत बिट्टू कह रहा है कि ज्ञानी हरप्रीत सिंह भिंडरांवाला बनने की कोशिश ना करे, उहदियां लत्तां ने भार नहीं झलना। मैं कहना चाहुंदा सिख तां हमेशा ही सानू थापना गुरु गोबिंद सिंह दी सीस तली ते रखना जानदे हां, तत्ती तवी ते बैठ के गीत गाइए आरे हेठ भी जिंदगी माणदे हां। सिख तां हमेशा इन्हां लफ्ज़ां दे उपर पहरा दिंदा, हर वेले तन मन धन की कुरबानी करन लई पंथ लई कौम लई समाज लई तैयार रहिंदा। पर नाल ही मैं एक गल कहनी चाहुंदा, सिख अपने शहीदां दा वारस बनन वास्ते हमेशा तैयार बर तैयार रहिंदा, पर रवनीत बिट्टू अपने बेअंते बुच्चड दादे दे नक्शे कदमां ते चल के उहदा वारस बनन की कोशिश कर रहा। मैं कहना चाहुंदा रवनीत बिट्टू नूं कि तेरियां लत्तां ने भार नहीं झलना। जिस तरीके दे तूं बयान जारी कर रहा हुण माहौल बहुत बदल चुके आ, पंथ ते पंजाब दे लोग बहुत सुचेत हो चुके आ। ते मैं तैनूं इह वी गल कहनी चाहुंदा कि जिहड़ा गुरु का सिख आ उह ना कदे इंदिरा गांधी नूं भुल सकदा ते ना बेअंते बुच्चड नूं भुल सकदा। जिस तरह के बयान जारी करेगा किते इह ना होवे कि पहलां वी तों MP बणिया ते हुण वी थोड़े चिरां नूं जदों MP दियां वोटां होणगियां फिर तूं पंजाब दे विच वोटां मंगण वास्ते जदों जावेंगा ते किसी सिख दे घरे पहुंच जावे वोटां मंगण ते सिख तेरे गलावे च हथ पा के तेरा सुहागा फेर देवे, तेरा घड़ीसा पा देवे उत्थे, ते फिर तूं सिख नूं दोष देवें, क्योंकि सिख इदां दे बयानां नूं कदे बर्दाश्त नहीं करदा। कैप्टन अमरिंदर सिंह नूं वी मैं कहना चाहुंदा कि उह अपने इस कांग्रेसी MP नूं संगली पावे जिहड़ा इस तरह के बयान जारी करदा।